हाय फ्रेंड, अभी आप लोगों को अनबॉक्सिंग जो करूंगा एक फोनटेक का मल्टीमीडिया कीबोर्ड है। टोटली आरजीबी वाला गेमिंग कीबोर्ड है। तो इसमें क्या क्या फंक्शन दे रहे हैं, कैसे टाइप का लाइट ग्लो करेगा, टोटल आज अनबॉक्सिंग में पूरी तरीके से दिखाऊंगा। और कौन सा गेम में क्या काम करेगा, कौन सा बटन में क्या कैसे तरीके से आपको यूज़ करना है, टोटल इस वीडियो में आप लोगों को दिखाऊंगा। अभी तक मेरा चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। अगर सब्सक्राइब किया है तो लाइक शेयर कमेंट करना ना भूलिए। चलो देख लेते हैं और समझते हैं। तो अनबॉक्सिंग जो करूंगा, यहाँ पे देख सकते हो ये फोनटेक का मल्टीमीडिया कीबोर्ड है गेमिंग, टोटल आरजीबी। देख सकते हो यहाँ पे लाइट ग्लो कर रहा है, ग्रीन रेड एंड ये इसको कहते हैं तो यहाँ पे देख सकते हो ये टोटली ब्लू है कलर का थोड़ी। तो इसको मैं अनबॉक्सिंग करूंगा और पूरी डिटेल्स दिखाऊंगा। तो यहाँ पे देख सकते हो ये है फोनटेक का गेमिंग कीबोर्ड। यहाँ पे कलरफुल देखते हो, यहाँ पे जो फंक्शन दे रहा है मल्टीमीडिया शॉर्टकट की है, एंटी गोस्टिंग की, और यहाँ पे देखो आरजीबी का लाइट इफेक्ट दिया रहा है। और इसका एक्चुअल मॉडल नंबर है KB0034। ओके, तो चलो यहाँ पे देख लेते हैं कि पीछे में इसका फंक्शन क्या है। ये स्पेसिफिकेशन दे चुका है। यहाँ पे इसमें कह रहा है कि 104+10 की लेआउट है, इसमें एर्गोनॉमिक डिज़ाइन है, 6 की एंटी गोस्टिंग है, अमेजिंग हाई क्वालिटी प्योर बैकलाइट इफेक्ट, कीबोर्ड डोमेस्टिक 450x17x26 mm का कीबोर्ड है। यूएसबी प्लग एंड प्ले है, नेट वेट 600 ग्राम समथिंग कुछ होगा। और वर्किंग वोल्टेज जो है 3.1 वोल्ट से 5.5 वोल्ट तक। केबल जो 1.5 मीटर मतलब 1.5 मीटर अप्रॉक्स। सिस्टम रिक्वायरमेंट जो है विंडोज़ एक्सपी, विंडो 2000, मी, विस्ता 7, 8, 10, लिनक्स, मैक ओएस सब कुछ में ले लेगा। कलर जो है ये टोटल ब्लैक है और 1 ईयर लिमिटेड वारंटी है इसके साथ। यहाँ पे टोल फ्री नंबर दे दिया, आपका कुछ दिक्कत आए तो इसमें कॉल कर सकते हो। तो अभी करूँगा इसका प्राइस डिस्कस। तो इसका प्राइस देखो यहाँ पे दिखा है 1000 लिखा है। ये मार्केट का आपको 300 से 600 के अंदर ये मार्केट में मिल जाएगा आपको। ठीक है, तो चलो इसको मैं अभी अनबॉक्सिंग करूँगा और दिखाता हूँ आप लोगों को प्रैक्टिकली। तो अभी देखो इसको मैं कीबोर्ड को जो अनबॉक्सिंग करूँगा, तो अनबॉक्सिंग करने के लिए यहाँ पे थोड़ा हथियार से आपको काम करना है। तो कटिंग कर दिया हूँ, तो यहाँ से क्या निकलेगा अभी इसको पता चलेगा। तो यहाँ पे कटिंग कर दिया हूँ, तो देखो यहाँ पे क्या निकलता है। तो यहाँ पे भी थोड़ा कटिंग करता हूँ। ओके, तो चलो यहाँ पे देखो ये तो लग रहा है कि नॉर्मल टाइप का ही कीबोर्ड है, देख सकते हो, लेकिन बहुत चौड़ा वाला कीबोर्ड है। ठीक है, यहाँ पे देख सकते हो केबल जो है बढ़िया कीबोर्ड दिया है, लंबा वाला। ठीक है, और ये थोड़ा मोटा टाइप का है और थोड़ा गेमिंग टाइप का भी किया है, लेकिन इसका बटन में कोई दम नहीं, मतलब HP डेल में जो फंक्शन मिलता है इसमें उतना दम नहीं है। तो अभी देख सकते हो ये डेल और HP का जो क्वालिटी रहता है इसमें उतना क्वालिटी वगैरह नहीं है, लेकिन एक्स्ट्रा जो गेमिंग कीबोर्ड में दे दिया है मल्टीमीडिया फंक्शन जो है, ये पे 10 बटन जो एक्स्ट्रा दिया है। यहाँ पे देखो 5 है, यहाँ पे 5 पे 10 बटन एक्स्ट्रा दिया क्योंकि मल्टीमीडिया फंक्शन है। और देख सकते हो ये 600 ग्राम की लगभग इसका वेट होगा। और अभी इसको मैं जलाऊंगा, जलाने के बाद ही इसको क्वालिटी जो प्रॉपर तरीके से देख पाऊँगा। तो ये मेरा यहाँ पे थोड़ा तेल ओपन हो गया। तो अभी देख सकते हो यहाँ पे अभी इसको लाइट चेक करूँगा। तो देखो बाहर साइड में एक यूएसबी पोर्ट में लगा रहा हूँ। यहाँ पे देखो थोड़ा पॉज करो। तो अभी देखो मैं इसको लाइट जल रहा है, तो अच्छी तरीके से नहीं, मैं इसका लाइट बंद कर दे रहा हूँ तो आपको पता चलेगा। देखो तो गौर से देखिएगा इसका लाइट क्या है। यहाँ पे ग्रीन है, यहाँ पे रेड है, यहाँ पे ब्लू नहीं है, ये थोड़ा पर्पल टाइप का कुछ एंटी ब्लू कलर है। ठीक है, तो देख सकते हो टोटली ये गेमिंग टाइप का है, RGB लाइट वाला। और टोटली मतलब आपको रात में अगर घर में कोई भी लाइट ऑफ कर देते हो तो बढ़िया क्वालिटी में ये देखने को आपको मिल जाएगा। ठीक है, तो ये जितना लग रहा है कि ये
देखिए पीछे से ये लाइट भी निकल रहा है, देखो गौर से देखिए। आपको रात में अगर लाइट पूरी तरीके से ऑफ कर दोगे तो बढ़िया तरीके से ये लगेगा, ठीक है। तो देख सकते हो कैसे लग रहा है। तो कोई भी आपका गेमिंग कीबोर्ड हो तो ऐसा ही लगता है। ये इसको कहते हैं 8GB। ये सामने से लग रहा है कि ये नॉर्मल है, जब भी इसको ऑन करोगे इस कीबोर्ड को तब हो जाएगा ये गेमिंग या 8GB कीबोर्ड, ठीक है। तो ये भी वीडियो कैसा लगा कमेंट करके बता देना। वॉचिंग करने के लिए धन्यवाद। आपका दिन से वो टेक केयर, गुड बाय, जय हिंद।